الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں 92.8 وتھ سعدیہ افضال. دنیا کی تاریخ گواہ ہے، عدل بنا جمہور نہ ہوگا، یا ریاست ہوگی ماں کے جیسی یا اس سے ملتے جلتے عدل اور انصاف کے حوالے سے بہت سارے نعرے ہم نے وکلا تحریک یا پھر عدلیہ بحالی تحریک کے دوران سنے. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ تحریک کامیاب بھی ہوئی، ججز بحال بھی ہوئے، لیکن کچھ اور عدل و انصاف کے حوالے سے یا اس ادارے کے اندر اصلاحات لانے کے حوالے سے جو وعدے تھے وہ دعوے تھے. آج اس حوالے سے بھی تھوڑی ہم بات کریں گے کہ اس ادارے میں کتنے اصلاحات آئے، ایک عام آدمی کی آج کس حد تک رسائی ہے انصاف تک، لوئر کورٹس کا کیا حال ہے، اور تمام جو چیزیں ہم سنتے تھے یہاں پہ اس نظام کو بہتر بنانے کے حوالے سے، اس نظام میں کتنی بہتری آئی ہے. اگر پاکستان کی عدلیہ کی ہم تاریخ دیکھیں تو اس میں افتخار محمد چودھری ایک ایسا نام تھا کہ ان سے زیادہ بہتر یا ان سے زیادہ اس زمانے میں تگڑا کوئی اور چیف جسٹس تصور نہیں کیا جاتا تھا. اور اعتزاز احسن صاحب کے بقول تو شاید پاکستان کی عدلیہ کے فیوچر میں بھی ایسا مزید پاورفل چیف جسٹس کبھی نہ آئے. کیا وجوہات ہیں کہ ان کے ساتھ، ان کی ذات کے ساتھ بہت ساری کنٹروورسیز بھی منسلک رہی ہیں؟ کچھ لوگ بہت ان کے حامی ہیں، بہت بڑی تعداد میں سپورٹرز ہیں، جو ظاہر ہے وکلا تحریک کے دوران بھی باہر ہمیں سڑکوں پر نظر آئے. جس انداز میں میڈیا نے یا ہماری سول سوسائٹی نے ان کو سپورٹ کیا، ان کے کاز کو سپورٹ کیا، وہ بھی تمام چیزیں دیکھتے ہوئے، اور آج کل کے جو حالات ہیں اور خاص کر عدالت کے حوالے سے، اس نظام کے حوالے سے، ریفارمز لانے کے حوالے سے جو ایک بار پھر سے بہت زیادہ بحث چل رہی ہے، آج ان تمام چیزوں کے حوالے سے ہم بات کریں گے. اور ہمارے ساتھ پاکستان کے سپریم کورٹ کے فارمر چیف جسٹس اور اب تو اپنی سیاسی جماعت بھی بنا چکے ہیں، پاکستان جسٹس اینڈ ڈیموکریٹک پارٹی کے سربراہ جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب. السلام علیکم، بہت شکریہ سر پروگرام کے لیے آپ نے ٹائم نکالا ہے. آپ کی بھی مہربانی، آپ تشریف لائیں، بہت شکریہ. سب سے پہلے تو آئی تھنک ہم سٹارٹ کریں گے کہ جو موومنٹ تھی ریسٹوریشن کی، جوڈیشری کی، ججز کی بحالی کی، وکلا تحریک، وہ کامیاب ہوئی، لیکن اس ادارے میں کتنی بہتری آئی ہے؟ کیونکہ آج کل پھر سے یہی بحث و مباحثہ چل رہا ہے کہ آپ کو متبادل نظام کی ضرورت ہے، ملٹری کورٹس کی کہیں پر بات ہوتی ہے، اور ہمیشہ سوال جو ہے یہی اٹھتا ہے کہ کیوں ریفارمز نہیں لا سکے عدالت کے اندر، عدلیہ کے نظام کے اندر. شکریہ، آپ نے بڑا اہم کوسچن پوچھا ہے. یہ جو وکلا کی موومنٹ تھی، یہ کوئی خاص کسی شخص کے لیے نہیں تھی، بلکہ اس ملک میں رول آف لا اور کانسٹیٹیوشنلزم کے لیے یہ تحریک تھی. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس ملک میں کئی سالوں سے ہر 5 سال یا 10 سال کے بعد کانسٹیٹیوشن کو کالعدم قرار دے دیا جاتا تھا، یا اس کو ابیٹمنٹ میں رکھ کر اس کوئی اور سسٹم لگا دیا جاتا تھا. تو اس میں ہمارے وکلا نے، ججز نے، تمام سول سوسائٹی کے لوگوں نے، جس میں اسٹوڈنٹس ہیں، لیبرز ہیں، خواتین ہیں، مرد ہیں، عورتیں ہیں، یہاں تک کہ گھروں کی بھی خواتین ہیں، مرد ہیں، بچے ہیں، انہوں نے شمولیت کی. اور اس کی وجہ سے اس ملک میں ایک بات کا فیصلہ ہوا کہ آئندہ کے لیے صرف اور صرف اس ملک میں ایک آئین پاکستان ہوگا جس کے تحت لوگ گورن ہوگے. اب جہاں تک آپ نے پوچھا کہ ریفارمز نہیں لائیں، بہت سی ریفارمز اس میں آئی ہیں، اور آج اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ لوگوں کا ٹرسٹ ہے. آج جوڈیشی پر جتنا لوگوں کا ٹرسٹ ہے، اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا کرتا تھا. آپ دیکھیں ٹرسٹ کی وجہ سے جیسے جیسے پاپولیشن بڑھتی جا رہی ہے، لوگوں کے جو ہے نا مسائل بھی بڑھتے جا رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو کہ ہماری ایگزیکٹو گورنمنٹ ہوتی ہے، اس کا ایک کردار ہوتا ہے کہ وہ اس کی جو ہے نا ریفارمز لا کے ذریعے لے کر آئے. لیکن ہماری بدقسمتی سے ہماری کسی بھی سیاسی گورنمنٹ نے اس طرف توجہ نہیں دی ہے. یہاں تک کہ جو ہماری تعداد ہوتی ہے، چاہے وہ ہماری لوور کورٹس کی تعداد ہو، چاہے وہ ہائی کورٹ کی تعداد ہو، چاہے سپریم کورٹ کی تعداد ہو، اس کو وقت کے ساتھ ساتھ بڑھنا چاہیے. پاپولیشن بڑھ رہی ہے، لیکن مسائل بڑھ رہے، بہت پاپولیشن بڑھ رہی ہے. ابھی آپ کے ہاں یہ مردم شماری کا جو پروسیجر شروع ہوا ہے نا، ابھی آپ کو پتہ چل جائے گا کتنے سالوں کے بعد چھٹی مردم شماری ہو رہی ہے، آپ کو پتہ چلے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ جوڈیشری نے اپنے تئیں جو کوئی جوڈیشری کر سکتی تھی، انہوں نے جو جوڈیشل پالیسی کمیٹیز کے نیچے
پالیسیز بنائیں, اس میں لوور کورٹس میں اولڈسٹ کیسز سارے ختم کیے, لوگوں کو ریلیف دلوایا. اور یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ اس میں جو ہے نا کوئی ریفارمز نہیں لائے, ہم بہت ریفارمز لے کر. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اپنے لیول تک یا اپنی حد تک جو کر سکتے تھے آپ نے کیا, لیکن آپ کا ٹائم وہ ٹائم تھا کہ سرکاری ادارے, سرکاری دفاتر, محکمے میں لوگ ڈرے رہتے تھے کہ جی ذرا سا کچھ ہو گیا تو سپریم کورٹ یا افتخار محمد چودھری سو موٹو نوٹس نہ لے لے. وہاں پر وزیر اعظم تک کو جہاں فارغ کر رہے ہیں, جہاں پر وہ بھی آپ کی عدالت میں پیش ہو رہے ہیں, تو اس حوالے سے جو آپ نے ابھی بات کی ہے کہ اس پر لا نہیں بنائے گئے, کوئی کام نہیں ہوا, یہاں پر کوئی سو موٹو نہیں ہو سکتا تھا, یہاں پر کوئی نوٹس نہیں لیا جا سکتا تھا, یہاں پر نہیں بلا کے نہیں, اس پہ ہم نے تو بہت سے سو موٹو لے. یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جوڈیشل پالیسی جو ہم نے کی, یہ بھی قانون کے نیچے ہم نے کی, اسی لیے ہم نے جو ہے نا کئی جوڈیشل آرڈرز پاس کیے. جوڈیشل آرڈرز پاس کر کے ہم نے جو ہے نا اس میں ریفارمس لے کر آئے, اور جس کی وجہ سے لوگوں کو بہت ریلیف ملا. اور جہاں تک آپ بات کہتے ہیں کہ جو آفیسر ڈرا کرتے تھے, آفیسر اس بات سے نہیں ڈرتے تھے کہ افتخار محمد چودھری, آفیسر اس بات سے ڈرتے تھے کہ قانون میں اب ان کو قانون کے مطابق کام کرنا پڑے گا. جب وہ قانون کے مطابق کام نہیں کرتے تو جواب دہی ہوتی ہے, جب جواب دہی ہوتی ہے تو پھر لوگ خوف. آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ جو خوف تھا کہ قانون کے مطابق اب کام کریں گے, آپ سے نہیں ڈرتے تھے, قانون کے مطابق کام کرنا زیادہ مشکل لگ رہا تھا انہیں, اب وہ واپس اسی روش پہ آ گئے جو پہلی تھی؟ نہیں بالکل, آج بھی اسی طرح قانون سے ڈرتے ہیں, اسی طرح رول آف لا کو ان کو فالو کرنا پڑتا ہے. روزانہ آپ دیکھ لیں, آج کل بھی میں ججمنٹیں پڑھ رہا تھا جو کہ سپریم کورٹ روزانہ ڈیلیور کرتی ہے, بڑی امپورٹنٹ ڈیلیور کرتی ہے, اور اسی طرح ہماری ہائی کورٹ جو ہے ججمنٹ دیتی ہے, اس میں لوگوں کو پتہ چلا ہے کہ صرف رول آف لا کے مطابق آپ بات کریں. میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں, یہ لوگوں کے پروموشنز کے کیسز تھے, ہائی کورٹ نے سپریم کورٹ نے کل ایک ججمنٹ آپ نے دیکھی ہوگی, وہ کل عدم کر دی ساری, کیونکہ رول آف لا کے مطابق نہیں تھی. اس طرح اور بھی بہت سے اس قسم کے معاملات ہوتے ہیں جہاں پر سپریم کورٹ کو یا ہائی کورٹ کو یا ڈسٹرکٹ کورٹس کو یا سول جج کو اسٹیپ ان کرنا پڑتا ہے, اور وہ قانون کے مطابق. لیکن وہ والا جوڈیشل ایکٹیویزم جو آپ کے دور میں تھا, وہ تو ظاہر ہے اٹس ویزیبل, اٹس کوائٹ ویزیبل, ہر کوئی یہ دیکھ سکتا ہے کہ اس وقت کس طریقے سے ڈیلی بیسس پہ کیا ہو رہا ہوتا تھا اور اب کیا ہو رہا ہوتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ جوڈیشل ایکٹیویزم کا فائدہ زیادہ ہوا ہے یا نقصان زیادہ ہوا؟ میں یہ کہتا ہوں کہ فائدہ بہت زیادہ ہوا ہے, کیونکہ جو گیپ آ جاتا ہے جب ایڈمنسٹریشن آپ کی کام نہیں کرتی ہے تو کانسٹیٹیوشن آپ کو اختیار دیتا ہے. وہ اختیار ہوتا ہے کہ ہمارے آرٹیکل 184 سب آرٹیکل 3 ہے, اس کے نیچے پھر سپریم کورٹ کو اور ہائی کورٹوں کو انڈر آرٹیکل 199 جو ہے اختیار ہوتا ہے کہ وہ اس کے مطابق کاروائی کریں. اور جوڈیشل ایکٹیویزم سے فائدہ ہوتا ہے, ہر اس غریب آدمی کو فائدہ ہوتا ہے جس کی آواز نہیں ہوتی ہے. آواز اٹھانے کے لیے ہر آدمی نہ اتنا مہنگا وکیل کر سکتا ہے, نہ روزانہ عدالتوں میں آ سکتا ہے, لیکن جب پبلک انٹرسٹ میں سو موٹو ایکشن ہوتے ہیں تو عام پبلک کو اس کا بہت بڑا فائدہ ہوتا ہے. ٹھیک سر, آپ کہہ رہے ہیں کہ فائدہ ٹھیک ہے اس کا زیادہ ہوتا ہے, لیکن اس وکلا تحریک کا جو ایک کاز کے لیے آپ نے کہا, ایک ادارے کی بحالی کے لیے یا اس کے وقار کے لیے ہمیں وکیل سڑکوں پر نظر آئے, سول سوسائٹی نظر آئی, ہر شعبے کے لوگ نظر آئے, ایک اس میں ایک ٹرم جو آج کل جس کا استعمال بہت آزادانہ انداز میں جاری ہے وہ ہے وکلا گردی, کہ کبھی میڈیا والوں پہ لاٹھیاں برسا رہے ہیں, کبھی پولیس والوں کو پکڑ کے مار رہے ہیں. اس پہ آج تک آپ کے منہ سے پتہ نہیں, شاید پھر میں کہیں کم عقلی میں نہیں سن سکی نہ پڑھ سکی, میں نے آپ کا کوئی بیان نہیں دیکھا. میں تو اس لفظ کی بہت سختی سے تردید کرتا ہوں, کوئی وکلا گردی نہیں ہے. جہاں اچھے لوگ ہوتے ہیں, سنیں, جہاں اچھے لوگ ہوتے ہیں, جہاں اچھے, میں مذمت کرتا ہوں, جہاں اچھے لوگ ہوتے ہیں وہاں چند برے لوگ بھی ہوتے ہیں, لیکن ایک چند برے لوگوں کی وجہ سے آپ جو ہے نا ادارے کو, وکلا کا ایک ادارہ ہے, آپ اس کو برا نہیں کہہ سکتی ہیں. آپ دیکھیں بائی ان لارج اوور آل, آپ دیکھیں وکلا, اب جتنے بھی لوگوں کے معاملات ہوتے ہیں تمام تحصیلدار یا سول جج کی کچہری سے لے کر سپریم کورٹ تک وہ وکلا کا ہوتا ہے, لیکن چند اگر وکلا کوئی نوجوان ہے ان کی اصلاح بھی ہو جائے گی تو اس کو وکلا گردی ہم نہیں کہہ سکتے. پیٹنا شروع کر دیتے ہیں, نہیں یہ تو ہر جگہ ہوتا ہے. آپ کا وکیل جو ہے وہ ججز کو دھمکیاں دے رہے ہیں, ویڈیوز جو ہیں وہ موجود ہیں, ویڈیوز لیک ہو جاتی ہیں, دھمکیاں دے رہے ہیں کہ جی ہماری مرضی کا کیس نہیں یا فیصلہ نہیں آیا. ایسا کبھی بھی نہیں ہوا, اگر کوئی ایک آدھا کیس ہوا ہے تو وہ نا سمجھی سے ان کا ہوگا, اور ان کے خلاف بار کونسلوں میں اور ہائی کورٹوں میں ان کے خلاف ایکشن بھی ہوئے, بلکہ ہمارے پاس سپریم کورٹ میں بھی ایک بہت بڑا کیس چل رہا تھا جس میں وکلا کے اس قسم کے کردار کا نوٹس لیا گیا تھا, اور وہ اپلیکیشن بھی میرے پاس آئی تھی, میں نے اس پہ سو موٹو لیا تھا, اور جس سے جواد خواجہ کو اس کو انٹرسٹ کیا گیا تھا وہ اس کو سن. تو یعنی آپ ایسے لوگ, مطلب جو وکیل ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں, آپ ان کی مذمت کرتے ہیں؟
बिल्कुल, मैं तो हमेशा से मजम्मत करता और करता रहूंगा, और मैं कहूंगा कि इन चंद लोगों की वजह से अदारे को बदनाम नहीं होना चाहिए। ठीक है, आई हैव टू गो फॉर अ शॉर्ट ब्रेक हियर। और इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब, साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रेक से वापस आएंगे तो कुछ और सवाल इनके सामने रखेंगे, इनकी जात से या इनकी पोजिशन से जुड़ी कुछ कॉन्ट्रोवर्सीज जिनका बारहा जिक्र किया जाता है, कुछ हिस्टोरिक फैक्ट्स, कुछ हिस्टोरिक इवेंट्स इनके टाइम पे जो थे, उस हवाले से भी तफसील में बात करेंगे राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। स्टे ट्यून्ड। जी वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। आज इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और सरबरा हैं पाकिस्तान जस्टिस एंड डेमोक्रेटिक पार्टी के। जस्टिस साहब, ये बताइएगा कि जिस तरीके से आपके टाइम पे एक हमारे सामने खबर आई, अब आप उस हवाले से ज्यादा बताएंगे, कि जस्टिस सिद्दीकी साहब की रिटायरमेंट से चंद माह कबल आप जो हैं वो चौधरी शुजात हुसैन साहब के हमरा सदर मुशर्रफ से मिलने गए थे और चौधरी साहब ने सिफारिश की थी सदर साहब से कि आपको अगला चीफ जस्टिस जो है वो बनाया जाए, तो आपको एक सियासतदान का सहारा लेने की जरूरत क्यों पड़ी? मेरा ख्याल है कि इस खबर में कोई दुरुस्त नहीं है, ये गलत खबर है। और सबसे बड़ी बात मैं बताऊं, मैं सीनियर मोस्ट था, बल्कि मैं सिद्दीकी साहब से भी सीनियर था, मेरे साथ ज्यादती हुई थी, मुझे सीनियर नहीं किया गया था। मैंने अपनी टर्म में 2 महीने पहले, जो कि मेरी टर्म शुरू होने वाली थी, मेरा नोटिफिकेशन हो गया था। इस खबर में कोई सदाकत नहीं। सिद्दीकी साहब से भी आप सीनियर थे और आप कहते हैं उस वक्त भी आपके साथ ज्यादती हुई थी। जी, ठीक है। अच्छा, लेकिन जब आप चीफ जस्टिस बने हैं तो इनिशियली हमने देखा है कि काफी आपके ताल्लुकात बिल्कुल ठीक थे, गर्मजोशी थी, मुलाकातें भी हो रही हैं, मुशावरत भी मुख्तलिफ उमूर के हवाले से चल रही होती थी। मामला खराब कहां पे हुआ, कहां पे हालात बिगड़े थे? किसके साथ? मुशर्रफ साहब के साथ। नहीं, उनके साथ मुशावरत सिर्फ लिमिटेड सी होती है कि जो चीफ जस्टिस का और जो प्रेसिडेंट का एक ये होता है कि कंसल्टेशन, ये जो हमारी अपॉइंटमेंट्स होती है जुडिशियल, उसी हद तक हमारी होती है। और मामला जब खराब हुए, वो तो जो एक बड़ा इंपॉर्टेंट केस हुआ था पाकिस्तान की हिस्ट्री में, जो कि स्टील मिल्स का था, और स्टील मिल की जब जजमेंट आई थी उसमें उस वक्त के जो वजीर आजम थे शौकत अजीज साहब, उनके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ था। उसके बाद से फिर जो है ना मामलात यूं बिगड़े कि शौकत सिद्दीकी साहब, शौकत अजीज साहब के बकौल, क्योंकि प्रेसिडेंट साहब ने बहुत बुरा मनाया है कि ये जजमेंट इस तरह क्यों आई है। तो मुझे तो उससे कोई गर्ज नहीं थी, बार कैफ अगर कोई बुरा मनाता तो मना लेता, मैंने तो अपनी जो ओथ उठाया हुआ था उसके मुताबिक अपनी ड्यूटी सर अंजाम देनी थी। ये कहा जाता है कि आपकी स्टील मिल्स की निजकारी को लेकर उस वक्त सदर मुशर्रफ साहब से 2 मुलाकातें भी हुई थी, एक में आप अकेले मिले थे और दूसरे में गवाह जो थे वो अटॉर्नी जनरल, जो अब एक केस में वकील भी हैं, मखदूम अली खान साहब, वो भी मौजूद थे, और आपने शायद पेशकश की थी कि सदर साहब की ख्वाहिशात के मुताबिक फैसला आएगा। सो व्हाट वेंट रॉन्ग कि फैसला जो है, डिसीजन जो है वो दूसरा आ गया? ये बात भी गलत है, जो हम जजेज होते हैं हम फैसला करने से पेशतर किसी से कंसल्टेशन नहीं करते, हमें इंडिपेंडेंट फैसला करना होता है। और जहां तक मुलाकात की बात है, स्टील मिल के हवाले से कभी किसी से इस किस्म की कोई मुलाकात नहीं हुई। अगर कोई मुलाकात हुई, नहीं, मैंने बताया ना आपको, मुलाकात इस हद तक तो जरूर होती थी कि जो हमारी अपॉइंटमेंट्स होती हैं, जो हाई कोर्ट के जजेस को हम अपॉइंट करते हैं विद दी कंसल्टेशन ऑफ प्रेसिडेंट होता था, उस वक्त का ये कानून था। ये तो बाद में अब जुडिशियल कमीशन आ गया, उस सिलसिले में कोई मुलाकातें जरूर हुई होंगी, लेकिन जहां तक केस की बात है, केस के सिलसिले में किसी से ना तो अटॉर्नी जनरल की मौजूदगी में या किसी और की मौजूदगी में, और अगर कोई ऐसी ऑफर होती तो स्टील मिल का जजमेंट इस तरीके से नहीं आता, जो कि आज भी मैं कहता हूं इस मुल्क की जो कि सबसे इंपॉर्टेंट हमारी इंडस्ट्री होती है, जिसको हम कहते हैं कि ये जो है ना हमारे मुल्क का तमाम सबसे ज्यादा जो है ना बैकबोन होती है, जो स्टील होती है, वो आज भी कायम है अल्लाह ताला की मेहरबानी। ठीक, लेकिन सर वो नुकसान में जिस तरीके से है, अरबों रुपए का नुकसान हो रहा है उस स्टील मिल्स की निचकारी ना होने के बायस, और जितने भी बाद में देख लें हुकूमतों ने दावे किए जरूर कि इसको अपने पांव पे खड़ा करें, नहीं कर सके, सो आपको नहीं लगता कि अगर वो डिसीजन उसके हक में आ जाता, निजकारी के, प्राइवेटाइजेशन के हक में, तो आज बेहतर हालत होती इस जमन में मुल्क की मईशत की? वो ये देखें, ये जो आपकी स्टील मिल की अगर आप जजमेंट पढ़ें, स्टील मिल तो बहुत ज्यादा प्रॉफिट कर रही थी, स्टील मिल के पास तो बहुत से अपना सरमाया था, एसेट्स थे,
ये तो हमारी आइंदा हुकूमत आने वालों की हुकूमतों की नाअहली है कि वो इसको अपने पांव पर नहीं खड़ा कर सके। अब आप देखें, एक छोटी सी कोई भी किसी भी प्राइवेट आदमी की फाउंड्री होती है वो तो बड़ी कामयाबी से चलती है, और जो इतनी बड़ी स्टील मिल है जिसमें जो है ना द स्टेट ऑफ द आर्ट किस्म की मशीनरी लगी हुई है वो नहीं चल रही है, इसलिए कि ये आप देखें ना कितनी करप्शन हुई है। जब मैं 2009 में बहाल होकर आया था उसके बाद भी स्टील मिल में बड़ी करप्शन थी, हमने बहुत से केसेस रजिस्टर कराए, अब भी कई लोगों के खिलाफ नैब में केसेस चल रहे हैं स्टील मिल के उसके हवाले से जो कि करप्शन करते हैं, तो वो तो उसमें आप अदालत को ब्लेम नहीं कर सकती है। अच्छा, इसमें एक एक आपके हवाले से कि जिस तरह हम बारहा बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान की अदालत की हिस्ट्री को अगर हम देखें तो आप बहुत पावरफुल, आपका एक रोब था, जो भी आप उसमें वजूहात बयान कर लें, लेकिन यह भी कहा जाता है कि उस वक्त एक तो वफाकी हुकूमत वो हमारे सामने है या सूबाई हुकूमतें उनके साथ ताल्लुकात में कशीदगी नजर आती थी, हत्ता कि जो सूबाई हाई कोर्ट्स थे उनके चीफ जस्टिस साहिबान या फिर फेडरल शरिया कोर्ट के हमारे जज साहिबान उनके साथ भी आपके ताल्लुकात कशीदा ही रहते थे, कोई ना कोई चीज सामने जरूर कहीं ना कहीं मीडिया में लीक हो रही होती थी, तो वो सब गलत थे। और आप किसी हाईकोर्ट का जरा नाम मुझे बताएं। नहीं, अब मुख्तलिफ सर उस जमाने में किसी का नाम आप बताएं, आपकी इन्फॉर्मेशन जरूर, बहुत सारी चीजें जो हैं वो जज साहिबान ने बाद में भी आकर नहीं, आप किसी का नाम बताएं सर, सोर्सेस तो नहीं ना डिस्क्लोज कर सकते, मैं तो आपसे पूछ रही हूँ कि वफाकी और सूबाई हुकूमत ये जो आपका क्वेश्चन जो है ना ये बेसलेस है विद ड्यू रिस्पेक्ट, लेकिन आपको नहीं लगता कि वो अगर वाकई इस तरह की खबरें कहीं ना कहीं किसी ना किसी सूरत में आई हैं ऑफ द रिकॉर्ड? आप देखें ना प्रोपोगंडा तो हर जगह हर बात पर हो जाता है, लेकिन आप देखें उसकी हकीकत क्या है, जब तक आपको हकीकत ना पता चले तो इस किस्म का प्रोपोगंडा, जब आप देखें जब सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट अपनी फुल पावर के साथ एक्टिवली काम कर रही होती है तो बहुत से लोगों के फिर जो इंटरेस्ट होते हैं उनको कदगन पहुंच रहा होता है, वो इस किस्म की बातें फिर उड़ा देते हैं। लेकिन ये उड़ी हुई बातें हुकूमतों की हद तक तो ठीक है ना, हुकूमतों के साथ भी इस किस्म का हमारा कोई ना टेंशन थी ना कोई बात थी। आपने देखा होगा कि एक जमाने में हमारे दो जजेस की अपॉइंटमेंट का और एक हाईकोर्ट लाहौर के चीफ जस्टिस के अपॉइंटमेंट का इश्यू था, तो ये हमारे यूसुफ रजा साहब प्राइम मिनिस्टर साहब वो खुद चल के सुप्रीम कोर्ट, हमारा एक डिनर हो रहा था उसमें तशरीफ लाए थे अगर आपको याद होगा, और उसके बाद नेक्स्ट डे मेरी मीटिंग हुई थी, मैं उनके पास प्राइम मिनिस्टर गया हाउस गया था, वहां जाकर हमने रिजोल्व कर लिया, ऐसा कोई हमारी बात नहीं होती थी, हमारी सिर्फ एक बात कि जो कानून और आइन ने हमें इख्तियार दिए हैं हम वो इस्तेमाल करेंगे, जो आइन और कानून ने आपको इख्तियार किए आप अपने करेंगे, आप हमारे लिमिट्स में नहीं करें हम आपके उसमें नहीं करेंगे। ठीक है, तो आपने कहा कि इस किस्म की जो बातें हो रही हैं प्रोपेगेंडा है, कुछ नहीं हुआ हाई कोर्ट्स के जज साहिबान के साथ कहीं पर भी। एक और चीज आपके हवाले से, क्योंकि आप आई एम ग्लैड कि एक तो खुल के जवाब भी दे रहे हैं और वो तमाम कॉन्ट्रोवर्सीज जो आपके हवाले से सामने आती रहती हैं, एक और चीज जस्टिस रब्बानी साहब के हवाले से कही जाती है कि जी हाईकोर्ट के एक तो रिटायर्ड जज थे वो और आपने उनको नामजद किया था सुप्रीम कोर्ट के एडहॉक जज के लिए, और शायद अटॉर्नी जनरल साहब ने भी और सदर साहब ने भी निशानदेही की थी कि ऐसा नहीं हो सकता, ये गैर आइनी इकदाम है, लेकिन उसके बावजूद आपने नहीं, जब उनको सुप्रीम कोर्ट हम लाए थे उस वक्त तक वो रिटायर्ड जज नहीं थे, उस वक्त तो सिंध के वो सिटिंग जज थे। मेरा ख्याल आपकी सारी बात का जवाब इसमें काफी है। ठीक है, वो नहीं थे उस वक्त रिटायर्ड जज, जवाब दे दिया ना आपको, तकरूरी गैर आइनी यानी नहीं है जो सदर साहब और अटॉर्नी जनरल साहब उस वक्त की निशानदेही करते आए। ठीक है, ये बताइएगा कि एक और इल्जाम आप पर है कि आपने अपने बेटे अरसलान, जिनकी हम अभी बात भी कर रहे थे, उनको पुलिस में उनकी तकरीरी चाहिए जो कि गैर आइनी इकदाम था, और इस हवाले से आप खुद प्राइम मिनिस्टर हाउस भी गए और उस वक्त के एस्टैब्लिशमेंट सेक्रेटरी होते थे तारिक बुखारी साहब, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब फरमाए, ये खुद उनकी कही हुई बात है कि आपने उनको चीफ जस्टिस हाउस में भी एक बार इसी हवाले से तलब भी किया था, तो बतौर चीफ जस्टिस आपका इकदाम की दुरुस्त है? मेरा बेटा अकॉर्डिंग टू रूल्स जो के मरवजा रूल होते हैं उसकी वजह से इंडक्ट हुआ था, उसके ऊपर वो जो होता है एडहॉक जो होता है ना प्रोबेशन, उस पर इंडक्ट हुआ था, बाकी बातें दुरुस्त नहीं है। तो तारिक बुखारी साहब को भी आपने नहीं बुलाया? नहीं, तारिक बुखारी साहब से तो मेरा ताल्लुक था, तारिक बुखारी साहब को मैं जानता था, तारिक साहब तो वैसे मेरे पास था, लेकिन मैं बुलाता ऐसा किसी को नहीं था अपने बेटे की तकरीर के लिए। नॉट एट ऑल, मेरा तो बड़ा ताल्लुक था उनके साथ।
राइट चीफ जस्टिस साहब हमारे साथ मौजूद हैं और इल्जामात जो उन पर लगते आए हैं उसका खुलकर इजहार भी कर रहे हैं, जवाब भी दे रहे हैं। ब्रेक से वापस आएंगे तो कुछ और चीजें जो कि शायद उस वक्त भी हम सुन रहे थे, मेमोगेट बहुत जिक्र सुना, हुसैन हकानी साहब जो मरकजी किरदार थे उस मेमोगेट का एक बार फिर से खबरों में सामने आ रहे हैं और मुल्क की सियासत का सबसे बड़ा केस पैनमा केस भी पाकिस्तान की आला अदालत में मौजूद है जिसका फैसला अब महफूज हो चुका है। उस हवाले से भी जस्टिस साहब के व्यूज जानेंगे राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। Stay tuned. जी वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। 92.8 विद सादिया अफजाल और फॉर्मर चीफ जस्टिस साहब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर ये फरमाइएगा कि आजकल फिर से हुसैन हकानी साहब ने एक वॉशिंगटन पोस्ट में आर्टिकल लिख दिया, एक नया पेंडोरा बॉक्स जो है वो खोल दिया, किस अंदाज में वो कहते हैं सीआईए ऑपरेटिव मुल्क में आते रहे, उनका क्या किरदार था, ही सेज ही वॉज वेरी वेल कनेक्टेड, ही स्टिल इज, और उस वक्त की हुकूमत ने जनाब इनको इजाजत दी हुई थी या कोऑपरेट किया था कि यहां पर आए और उसामा बिन लादेन को ट्रैक डाउन करने के लिए कि किस तरीके से मदद करें। उस वक्त भी मेमोगेट आया, इनका नाम ईसीएल पे था, इनको बाहर जाने की इजाजत क्यों दी गई? ये थोड़ा सा अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं। जी उस वक्त भी इनके अगेंस्ट बहुत से लोगों ने पटिशनें फाइल की थी जो कि इन्होंने कुछ शेयर किए थे अपने व्यूज एक और शख्स के साथ जिसका नाम है मंसूर एजाज। अच्छा जब मंसूर एजाज के साथ किए थे तो फिर उस पे हमने एक कमीशन बनाया था, उस कमीशन को जस्टिस काजी फैज यूसुफ साहब, जस्टिस मुशीर आलम साहब जो कि उस वक्त सिंध के थे और जस्टिस इकबाल हमीदुर्रहमान साहब हेड कर रहे थे, उनको हमने रेफरेंस भिजवाया था और उनमें क्वेश्चन आंसर भी हमने बना दिए थे। उस पे उन्होंने कमीशन ने एक इनके खिलाफ रिपोर्ट दी थी और वो जो कमीशन की रिपोर्ट थी वो हमने पब्लिक कर दी थी, लेकिन उस वक्त क्योंकि इसकी हेयरिंग शुरू हो गई थी, इस किसी आदमी की मूवमेंट को आर्टिकल 15 के नीचे हम रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते हैं। हमने ये कहा था कि अगर आप अदालत से मुल्क से कहीं बाहर जाना चाहें तो अदालत की इजाजत के साथ चले जाएं। इस पे इन्होंने कहा था कि मेरा वहां पर क्योंकि रोजगार है, मुझे आना जाना होता है, इसलिए जो है ना मैं, मेरा वकील है, मैं उसमें आता जाऊंगा। एज सच कोई इजाजत नहीं है, लेकिन यह है क्योंकि आर्टिकल 15 में उनका फंडामेंटल राइट था इसलिए वो मुल्क से बाहर चले। और जहां तक ये मौजूदा मामला है इस पे भी हुकूमत को बड़े सीरियसली एक्शन लेना चाहिए। ठीक है। अच्छा ये कमीशन्स वाली बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है हमारे मुल्क में, हर सानहे के हर वाकये के बाद हम देखते हैं कमीशन बन जाता है, बहुत ही कम कमीशन्स हैं जिनकी रिपोर्ट सामने आती है। अभी क्वेटा सानहे की अगर रिपोर्ट सामने आई तो उस पर भी आप देख लें हमारे वजीर दाखिला साहब ने बहुत गर्मा गर्मी दिखाई, उन्होंने कहा वन साइडेड रिपोर्ट है। क्यों नहीं आती कमीशन्स की रिपोर्ट सामने? नहीं, कमीशन की रिपोर्ट सामने आती है, क्वेटा वाली कमीशन की रिपोर्ट सामने आई, उसकी तो हुसैन अक्कानी वाली रिपोर्ट सामने आई, फ्लड गेट वाली रिपोर्ट सामने आई, मलिक रहमान साहब के अगेंस्ट अभी वो जस्टिस जावेद इकबाल साहब जो उसामा बिन लादेन कमीशन वो रिपोर्ट अभी तक सामने नहीं, वो खुद कहते हैं कि सामने लाए हुकूमत नहीं आई। नहीं लेकिन अब ये हुकूमत का काम होता है, सिर्फ इसमें एक थोड़ी सी एक्सेप्शन होती है बाज टाइम कि कुछ इस किस्म की बातें होती है कि जो आपके नेशनल इंटरेस्ट में ये नहीं है कि आप उसको जो ना वो करें। अब आप देखें जैसे वो जस्टिस हमूद रहमान साहब की रिपोर्ट थी वो जो मशरकी पाकिस्तान के हवाले थे, उसके कुछ हिस्से रोक लिए गए हैं जो कि मुल्क की सलामती और उससे ताल्लुक रखते हैं, बाकी हिस्से सारे जो है ना पब्लिक कर दिए गए हैं। जैसे मैंने कहा ना कि ये वो जो भी पहले लीक हो गई थी तो हिंदुस्तान के अखबार ने उनके जरीदे ने छापी तो फिर हमारे यहाँ हमें पता चला, पहले तो वहां पे लीक होकर छप गई थी, पाकिस्तानियों को तो बाद में पता चला, वो भी हिंदुस्तान के अखबार। इसलिए मैं कह दूं कि गवर्नमेंट को पाकिस्तानियों पर ट्रस्ट करना चाहिए, जिस तरीके से हमने ये मेमोगेट वाली जो पब्लिक कर दी थी इसी तरह इनको पब्लिक करना चाहिए, लेकिन इसमें हुकूमत का ये काम है, इसमें जुडिशी का काम नहीं होता, वो अपनी रिपोर्ट दे देते हैं बना के। ठीक है, हुकूमत जहां पे कहीं मुनासिब समझती है और कहीं पे उनको लगता है कि सिर्फ उस पोर्शन को आप रोक सकती हैं जो कि मुल्क की सलामती से ताल्लुक रखते हैं, बाकी तो सामने लेकर मुल्क तो हमारा है, नेशन तो हमारी है, इसके अलावा हम तो ये नहीं करेंगे अपने मुल्क के खिलाफ कोई बातें करें बैठकर। ठीक है, जो करप्शन के ठेकेदार है ना यहाँ पर, उन पर हाथ बहुत कम पहुंचता है या वो जेल की सलाखों के पीछे बड़े कम नजर आते हैं, तो एक शराब की बोतल पर सुमोटो नोटिस लेने वाले चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब अब उन करप्शन के ठेकेदारों का क्या करेंगे? कैसे नहीं करेंगे, जो कुछ इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने पहले किया। सर अब जब आप कह रहे हैं ना अब बेरहमाना, अब तो हम पॉलिटिकल पार्टी है ना जी, अब तो हम कोशिश करेंगे कि हम इख्तदार में आए,
हम तो कोशिश करेंगे कि हम सिस्टम लेकर आए, हम तो लोगों को इस बात पर कन्विंस करेंगे कि इसको खत्म करने के लिए ये जो आपका सिस्टम है इसको रिप्लेस करना है, और उसकी वजह से। और मैं दूसरी बात बताऊं आपको, आपने शराब की बोतल का कहा, इस पर इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने कोई सो मोटो नोटिस नहीं लिया, वही खबर चलती रही, वो अतीका और पता ही नहीं किसी को, बस वो चलती है। तो वो क्या था सर, वो बताएं फिर। नहीं, वो मेरा ख्याल है कि कस्टम वालों को ये शायद पता था कि ये पूछा जाएगा कि आपने जो है ना इतने इन्फ्लुएंशियल को छोड़ा नहीं, और लोगों को जो है ना जो छोटे छोटे ये बेचारे जो मामूली लोग होते हैं, कोई ये ऑपियम है, कोई ये हैशिश की पुड़ी पकड़ता उसको पकड़ के ले आते हो और ये काम करते हैं, अदालतों में सारे केस चलते हैं, इसलिए डर खौफ की बात। एक ब्रेक लेंगे हम, ब्रेक से वापस आएंगे तो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे कुछ और सवाल उनके सामने रखेंगे राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक, स्टे ट्यून्ड। जी वेलकम बैक प्रोग्राम में, एक बार फिर से खुश आमदीद। इफ्तिखार चौधरी साहब से हम बात करें, सर ये बताइएगा कि अब बहुत ज्यादा, एक तो मामला अदालत में है ही, लेकिन पाकिस्तान की सियासी जमातों ने जितनी हाइप दी है या जितना इस पर वावेला हुआ है, पैनमा केस फैसला अब रिजर्व हो चुका है, आपको क्या लग रहा है? आपने दोनों तरफ के दलाइल भी देखे हैं, क्या क्या पोजिशंस ली गई हैं अब फैसले के हवाले से, आपको क्या लग रहा है अगर आप होते तो आप क्या फैसला देते? देखिए मैं आपको एक बात बताऊं सादिया, कानून का अदना सा तालिबे इल्म होने के नाते से ये मेरी ड्यूटी बनती है कि मैं अब रिजर्व जजमेंट के मुतल्लिक कोई बात ना सर, उसकी वजह ये एथिक्स में भी नहीं है, डिसिप्लिन भी नहीं है, और हमारी एजुकेशन भी नहीं होती है। जब जजमेंट रिजर्व हो जाती है वो फिर उस पर हम बात नहीं करते। ठीक है, चलें जजमेंट के हवाले से बात नहीं करते, लेकिन एक चीज जो इसी केस के दौरान हमने देखी है और फिर आपके टाइम पे जिस तरीके से हियरिंग्स में या मुख्तलिफ केसेस में उनके हवाले दिए जाते थे, अदालत ने इस दफा हमें बताया कि जो अखबारी तराशे होते हैं वो उसमें अगले दिन पकौड़े बिकते हैं, लेकिन आपके टाइम पे प्रेस क्लिपिंग्स, टीवी इंटरव्यूज, हर चीज का हवाला था वहां पर, केस में उसकी कोई ना कोई बेस बन जाती थी, तो ये वाकई आप वाला टाइम सही था कि अभी पकौड़े वाला टाइम नहीं, सही नहीं, है? वो मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया था कि इंटरव्यू में ये शायद लाइटर साइड पे कहा होगा, अदरवाइज ये जो कानूनी शहादत ऑर्डर है उसके नीचे कुछ प्रोविजन हैं जहां पर इस किस्म की इंफॉर्मेशन जो क्रेडिबल हो, मे बी वो अखबार में आए या आपके मीडिया पर कहीं आए, वो एक्सेप्टेबल होती है, एक्सेप्टेबल होती है। तो आपको कब तक लग रहा है वैसे, ये भी चले बता दें, और नहीं फैसले पे नहीं बताएं, लेकिन आपको ये कब नजर आ रहा है कि फैसला आपको? जल्दी फैसला आ जाएगा, जल्दी आ जाएगा। ठीक है सर, आपकी जो सियासी जमात अब है, जो पाकिस्तान जस्टिस एंड डेमोक्रेटिक पार्टी, अपकमिंग इलेक्शन के लिए कोई तैयारी कर रहे हैं? नहीं, हम तो अल्लाह की मेहरबानी से बड़ी भरपूर तरीके से इंशाल्लाह इस मुल्क की जो है ना उसमें इलेक्शनों में भी और तमाम मामलात में भी हिस्सा लेंगे। हर उस आदमी को जो है ना अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए जो डिजर्व करता है, ना कि उसको कि जो कोई सरमायादार हो जिसके पास बड़ी बड़ी गाड़ियां हो, क्योंकि मैं तो आपको पता है कि इस बात में बिलीव करता हूं कि इस मुल्क पर सब लोगों का हक है जो कि इस मुल्क के सिटीजन है। ठीक है, अच्छा सर एक आखिरी सवाल मैं फौजी अदालतों के हवाले से आपसे करना चाहूंगी, क्योंकि आजकल वो भी मामला बहुत ज्यादा जेरे बहस है। आई अंडरस्टैंड योर पॉइंट ऑफ व्यू, आप गैर आईनी कहते हैं फौजी अदालतों को, लेकिन दो एग्जांपल्स अगर मुझे देने की इजाजत दें, कि एक हेडलाइंस लगी थी 14 जुलाई 2009 को अलीम नादिर शख्स के हवाले से, जर्मन ऑफ पाकिस्तानी ओरिजिन, कि जी उसको 8 साल की सजा हुई थी और पाकिस्तानी अदालतों ने उसको छोड़ दिया था, उस पर चार्जेस यही थे कि वो फंड करता है टेररिस्ट को, यहां पर अटैक्स कराने में लोगों की मदद कर रहा है। आपने कहा हेडलाइन लगी होगी, मुझे याद भी नहीं है, लेकिन जहां तक आप फौजी अदालतों की बात करते हैं, देखिए जो साबका 2 सालों में इन्होंने जो फौजी अदालतें चलाई थी उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुई थी, क्योंकि हमारा तो ये कहना है कि अगर आपके मुल्क में आईन है तो आप आईन के नीचे अपनी अदालती निजाम को ज्यादा बेहतर बनाएं। आप हमेशा जो है ना, एक हमारे यहाँ होती है सनसेट क्लॉज कि आप 2 साल के लिए अदालतें बना लें, 1 साल के लिए बना लें, वो हम ये कहते हैं कि नहीं होना चाहिए। आप अपने अधारों को मजबूत करें, आप अधारों को क्यों नहीं मजबूत करते हैं? जब आप अधारों को मजबूत करेंगे आपको फौजी अदालतों की जरूरत नहीं रहेगी। बट सर यही मेरा सवाल है कि जिस तरह मैंने आपको 2009 की मिसाल दी, इसी तरह 2007 में कारी सैफुल्ला था, ग्रेजुएट था कराची बनोरिया का, जामिया बनोरिया का, उस पे क्या क्या मास्टरमाइंड था वो 18 अक्टूबर का जो बेनजीर साहिबा पर अटैक हुआ था, एफ
ٹارگٹ جو مرکز میں بلاسٹ ہوا تھا لائرز کنونشن میں، اس کا ماسٹر مائنڈ وہ تھا، میریٹ بامبنگ کا ماسٹر مائنڈ وہ تھا، اور بھی بہت ساری اس قسم کے ٹیررزم پاکستان کے اندر وہ کراتا رہا ہے، لیکن وہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے پاس تھا۔ مسنگ پرسنز کیس میں انٹیلیجنس ایجنسیز کو پریشرائز کیا گیا اور اس بندے کو چھڑا دیا گیا، ریلیز کرنا پڑا۔ وہ تو دیکھیں، اگر اس کا کوئی ٹرائل ہوتا تو ایویڈینس ہوتا ہے، اگر اس کے خلاف ایویڈینس نہیں ہے تو آپ کسی کو پھانسی نہیں دے سکتے، اور ہماری جو فوجی عدالتیں ہیں یہ بھی ایویڈینس ریکارڈ کرتی ہیں۔ فارمر چیف جسٹس آف پاکستان افتخار محمد چودھری صاحب، بہت بہت شکریہ پروگرام کے لیے، وقت ہمیں دینے کے لیے۔ دیٹس آل فار ٹونائٹ، آئی ول سی یو ٹمارو انشاءاللہ، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ تھینک یو ویری مچ۔